हो जाएगा ना। तो 100 सेंटीमीटर ये है ना मसाला भरना, बस मजदूर से मैं भी छिलवा रहा हूँ, सही है। हाँ हो गया। देखें जी माशाल्लाह माशाल्लाह गेट भी लग गया। अभी लेवल होना है, हमने करना है। ये शहजाद साहब खड़े हुए हैं और फिर ये जो ना इंशाल्लाह ताला ओके हो। टीम लगी हुई है माशाल्लाह। अभी जो ना देखें